गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। अगर आप हमारी वीडियो को देख रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आपको एसी रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो रहे हैं। दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसे एरर के बारे में या ऐसा प्रॉब्लम के बारे में जो कोई जल्दी टेक्नीशियन ध्यान नहीं देता उसके ऊपर। दोस्तों, अगर आप नया एसी परचेज करते हैं या फिर पुराना भी एसी है और उसमें घड़घड़ाने का, चाहे खटखट खटखट करने का जब आवाज़ आता है तो कस्टमर बहुत ज़्यादा इरिटेट होता है। तो आपको उसको रिज़ॉल्व करने का मैं बहुत सारा एकदम ईज़ी और सटीक उपाय बता रहा हूँ। आपने बुश बेयरिंग का नाम सुना होगा, चाहे बुश असेंबली का नाम सुना होगा या बेयरिंग असेंबली का नाम सुना होगा। ये क्या होता है, इससे क्या काम होता है, वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, मेरे हाथ में ये एक रबर जैसा दिख रहा है आपको, पर ये रबर नहीं है। देखिए, दिख रहा है मुझे तो ऐसा ना, ये बुश असेंबली है। इसका काम क्या है कि जो आपका ब्लोअर चलता है उसका एक जो हिस्सा होता है वो इसके अंदर जड़ा गया रहता है, इसके अंदर रहेगा और तब वो ब्लोअर घूमता है। अगर इसमें हल्का भी माने खरोंच भी पड़ जाएगा इसके अंदर वाले भाग में तो वो खट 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 करके आवाज़ आता है। तो इसे रिजॉल्व करने का तरीका क्या है और कैसे आप इसे ठीक कर सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। दोस्तों, मैं आपको इसमें प्रैक्टिकल बता देता हूँ कि कैसे आपको ये चेंज करना है और ये कहाँ लगा रहता है पार्ट, वो मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा एक मशीन खोल के। चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, हमने एक मशीन खोल के रखा है आपके लिए। देख सकते हैं इसमें से मैंने ब्लोअर भी हटा दिया है, सब कुछ निकाल के रखा है बाहर। पूरे इसी तरीके से मशीन को खोल दिया है। ये देखिए दाहिने साइड में हम लोग मशीन के आ गए। यहाँ पे एक नट होता है जो देखिए नीचे निकला हुआ है, ठीक, और यहीं पर वो बेरिंग होता है, देखिए मेरे हाथ में है। हम लोग क्या करना होता है, इसे सिंपली फिट करेंगे, ना ज़्यादा अंदर और ना ज़्यादा बाहर। जो ब्लैक वाला जो पार्ट है थोड़ा सा बाहर की तरफ दिखता रहेगा और थोड़ा सा अंदर की तरफ रहेगा, तभी ये प्रॉपर फिट होगा। और जैसे ही आप हल्का सा पुश कीजिएगा, ये अच्छी तरह से बैठ गया तो सही है। ओके दोस्तों, आपको समझ में आ गया होगा इस वीडियो से।